क्या आपने कभी सोचा है कि ज्यादातर इंजन ब्लॉक्स कास्ट आयरन से ही क्यों बने होते हैं? कास्ट आयरन सस्ता होता है और इसे जटिल, कॉम्प्लेक्स शेप में आसानी से ढाला जा सकता है। इसकी वेयर रेजिस्टेंस बहुत अच्छी होती है, यानी सिलेंडर जल्दी घिसते नहीं, और ये वाइब्रेशंस को अब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे इंजन स्मूथ चलता है। एल्यूमिनियम हल्का होता है, लेकिन महंगा है और जल्दी घिस जाता है। इसीलिए हैवी ड्यूटी इंजन्स में कास्ट आयरन ही सबसे बेस्ट माना जाता है। कार रनिंग डैश ऐसे ही और मैकेनिकल फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।